अस्सलामुअलैकुम। न्यू कल्टस आई है ब्रेक शू एंड ब्रेक पैड इंस्टॉल कराने। ये है वो न्यू ब्रेक शू जो कि लड़के ने लगा दिए, मैंने बाद में वीडियो ऑन किए हैं। ये हैं इसके पुराने ब्रेक शू जो कि हार्ड हो गए हैं। देख सकते हैं आप उसकी हालत, कंडीशन। ये भी पुराना है। ये है न्यू ब्रेक शू MK ओरिजिनल जापान। आगे आपको इसका डब्बा भी दिखाते हैं। ये है MK ओरिजिनल जापान ब्रेक शू। ये देखें, लग गया। अभी फिटिंग पे व्हील लगाने की इंतज़ार है बस। ये व्हील भी लग गया माशाल्लाह से। अब आपको हैंड ब्रेक चेक कराते हैं कितने दांतों पे आ रही है। 3 से 4 दांतों पे आ रही है माशाल्लाह, सेट हो गई। ये है ओरिजिनल MK ब्रेक पैड फ्रंट व्हील। ये हैं इसके पुराने ब्रेक पैड जो कि हार्ड हो गए हैं। ये लड़का नए ब्रेक पैड इंस्टॉल कर रहा है, चेक करें आप। तू समझा? ये हाँ। देखें, फिट हो गया माशाल्लाह। अभी व्हील लगाएगा नहीं, तू लड़का। समझा नहीं। ये देखें, व्हील लग गया माशाल्लाह। अभी जैक उतार रही है, जैक उतर गया। चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। मैंने नया चैनल बनाया तो कोई भी गलती